ठीक है, खाने का समय है, चलो शुरू करें। रुको, क्या ये सब सिर्फ हवा है? वक्त मुश्किल है लेकिन बच्चों को भूखा नहीं रहने दे सकते। अरे यहाँ इतनी ज्यादा हवा क्यों है? मदद करो, मैं फटने वाला हूँ, पेट पूरी तरह भर गया है। खाने का समय हो गया प्यारे। भाई भूख लगी है? तुम इतने भरे हुए हो कि बोल भी नहीं पा रहे। लगता है बहुत खा लिया होगा। मुझे भूख नहीं है, खाना देना बंद करो। बच्चे की भूख क्यों कम हो रही है? सुनो, उसे बार बार हिचकी आ रही है और वो खा नहीं रहा। क्या हो रहा है? शायद एरोफेजिया है, गंभीर नहीं है। अगली बार थोड़ी धीमी गति से खिलाओ और हल्की मालिश कर दो, ठीक हो जाएगा।